373 दिन से इस साइकिल पे हूँ मैं और अभी तक मैंने 1 रुपया नहीं खर्च किया। मैंने सुना था कि मुंबई की, महाराष्ट्र की बारिश बहुत खतरनाक बारिश होती है और मैं ये देख भी रहा हूँ। देखो, हर 15-20 किलोमीटर चलने के बाद बारिश मिल जाती है। बहुत भयंकर बारिश हो रही है भाई साहब। और मुंबई मेरे से 120 किलोमीटर के अराउंड रह गया है। मैं वो ही नहीं कवर कर पा रहा हूँ, वरना एक दिन का खेल था, लेकिन बारिश की वजह से मैं आगे ही नहीं चल पा रहा हूँ। आज फिर मैं भीगने से बाल बचा हूँ। ये टीन शेड मिल गया मुझे। बारिश बंद होते ही हम आगे चलते हैं।